बुलडोजर लगाई घर भांगिबा मामला शुणिबा परे नियाबाण होईगले विचारपति आ प्रतिपक्ष वकिलंक उपरे बर्षिले। वीडियो कॉन्फरेंसिंग जरिया चलिथिबा एही शुणाणी समय उपस्थित थिबा समस्ते कान टेकी शुणिथिले। अभियोगकारी जड़े गरीब व्यक्ति होइथिया बेले जड़े बिल्डर तांको घर उपरे बुलडोजर लगाई भांगी देइथिले। एही मामला शुणिबा क्षणी विचारपति प्रबल रागी जाइथिले। घर हराइथिबा अभियोगकारी आश्वासन देवा सह न्याय प्रदान करने को प्रतिश्रुति देइथिले। अभियोगकारी मामला रे तुरंत रहितादेश प्रदान करथिले। एने निजे ऑर्डर डाकिथिले। केवल एतिकी नुहे प्रत्येक प्रतिपक्षों निकटरू 5-5 लाख टंका लेखाएं आदाय करी क्षतिपूरण भाव प्रदान करिवे बोली अभियोगकारी कहिथिले। परिस्थिति अति रोचक थिला। आसंतु सही वीडियो को संपूर्ण देखिबा। इवन व्हाट्सएप बुलडोजर लेकर आए गए थे। बुलडोजर पेज नंबर 21 पर व्हाट्सएप फोटो है। क्या यहाँ भी बुलडोजर चलने लगा? ऐसा कौन पावरफुल आदमी है जो आप बुलडोजर लेके तोड़ दिए इसका? Whom do you represent? The state or some private persons? तमाशा बना दिया कि किसी का घर बुलडोजर से तोड़ देंगे। ये काउंटर एफिडेविट का लिखिए। फ्रॉम लिखे हुए काट दीजिए। From reading of the FIR counter affidavit of the SHO, it seems that all the officials are hand in gloves with some land mafia, and they have illegally demolished the house of the petitioner without following the due process of law. भूमि विवादों को चिन्हित कर थाना को ही पावर दे दिया गया एग्जीक्यूशन करने का। आपका समस्या है तो चले जाइए थाना, पैसा दे दीजिए और घर तुड़वा दीजिए किसी का। कोर्ट को बंद कर दीजिए, सिविल कोर्ट को। इन्होंने प्रेशराइज करने के लिए मेरे ऊपर एक एफआईआर भी दर्ज कर दिया। बहुत अच्छे, एफआईआर नंबर दीजिए। अभी हम ऑर्डर लिखाएंगे, देखिए ना, आप दीजिए, बताइए। आई एम हेयर टू प्रोटेक्ट यू, नॉट टू ट्रबल यू। It has been further submitted by the learned counsel for the petitioner that a false case has been registered by the police against the petitioner and his family members to pressurize them to vacate the land at the instance of land mafias who are respondents, private respondents in this case. The further proceedings of FIR of Agamkuwa Police Station PS case number 801 of 2022 shall remain stayed, and the police is restrained from arresting the petitioner and his family members who are accused in that case. और कुछ 5-5 लाख सबसे हम दिलवाएंगे इनको। घर तोड़ने का मुआवजा पर्सनल पॉकेट से। जनता दरबार अब पुलिस और सीओ मिलकर घर तुड़वा रहा घूस लेकर। आ गया एसएचओ का अब सप्लीमेंट्री देना है और सबका बारात लेकर आइएगा आप। ब्यूरो रिपोर्ट, ओडिशा न्यूज़ रूम।